Hello guys, I am Hitesh Tripathi and I am your instructor via Newton School, and in this video, that is day 2 of this playlist, that is dynamic programming. Okay, so we are going to learn knapsack problem, famous knapsack problem of dynamic programming. ठीक है, so previous video में हमने काफी ज्यादा important चीजें पढ़ी थी, तो अगर आपने वो नहीं देखी है वो वाली video, so just go and check that video. उसमें हमने कैसे हम DP के solution को, कोई problem DP की है या नहीं वो कैसे पहचानते हैं, ठीक है, एंड सेकेंड थिंग कि कैसे अप्रोच करते हैं किसी भी डीपी की प्रॉब्लम को, स्टेप्स क्या लेते हैं हम, बेसिक स्टेप्स जो हम लेते हैं, ठीक है, तो कैसे करते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है, सो जस्ट यू कैन जस्ट गो एंड चेक प्रीवियस वीडियो ऑफ द सेम प्लेलिस्ट, ओके. एंड बिफोर स्टार्टिंग दिस वीडियो, लेट्स जस्ट सी व्हाट इज न्यूटन स्कूल. सो बेसिकली न्यूटन स्कूल इज एन ई लर्निंग प्लेटफॉर्म विच प्रोवाइड्स यू डिफरेंट सर्विसेज. Like first thing and most important thing they provide you is placement training. So what they do is they will teach you for 6 months, like front end development, back end development, and not only this, after that they will also get you placed in different companies which they have tie up with, like Snapdeal, Scientific Teachment, and Xiaomi Lenskart. So they are almost 300 companies of India with which Newton School has tie up. What they do is they will teach you for 6 months and then they will get you placed as a full stack developer. Now they have a pay after placement program for you, under which you don't need to pay even a single penny until and unless you get placed in any of the company. So you don't need to worry. If you know more about this, if you want to know more about this, about pay after placement program, you can just come to newtonschool.co and check their pay after placement program. And second thing they have for you is Launchpad initiative, under which if you want to learn any tech, any new tech under computer science for free, there are free courses for you. You can just come to newtonschool.co, sign up and enroll in any of the free courses, and after completion you will also get certificates. You can also do quizzes here, you can also do coding in Newton School ID. So there are everything for you and absolutely for free. Third and most amazing thing they have for you is Newton School MS degree program. So if you are a working professional, or if you want to do MS degree or master's degree from abroad, and you can't afford it, or you don't have time to go to abroad and pursue your MS degree, so you can just do it via online mode. So Newton School have tie up with MIA Digital University of Spain, in which they will do your master's degree in computer science in complete 1 year, and after that you will get your degree of master's in computer science, and which will be applicable in India and in abroad as well. Okay, so if you want to know more about this program, you can just go to the link in description, that is bit.ly/hitesh15, and or you can also ask me in comment section, I will explain you everything. Last thing is, if you haven't subscribed this YouTube channel, that is Code Kitchen Newton School, you can just go to YouTube and subscribe this channel, where I am posting one video every day, so that we can complete our most important topics of competitive programming and data structures and algorithms, and we have already towards data dynamic programming. Okay, and this is the video which I was talking about, like DP and how to approach DP. Okay, now let's just begin with our today's video. And that is knapsack problem. So our first question arises, what is knapsack problem? ठीक है, सबसे पहले हमें पता करना होगा knapsack problem होती क्या है. So knapsack problem क्या होती है? Suppose you have a bag. ठीक है, तुम्हारे पास एक bag है. ठीक, जो bag तुम्हारा झोला, जो तुम्हारा general सा obvious झोला. ठीक है, suppose this bag has weight W limit. You can't put वेट मोर देन W इन दिस बैग. ठीक है, मैक्सिमम वेट जो तुम पुट कर सकते हो W. देन यू हैव सम आइटम्स, यू कैन से N आइटम्स. ठीक है, उन N आइटम्स में तुम्हें उन N ईच आइटम का वेट पता है, इंडिविजुअल वेट, एंड उस ईच आइटम की इंडिविजुअल वैल्यू पता है. ठीक है, वॉट इज योर मोटिव, तुम्हें क्या करना है, तुम्हें ये बताना है कि तुम कितने आइटम्स इस बैग में रख सकते हो. ठीक है, वो तुम पे डिपेंड करता है कितने आइटम्स रखते हो, सच दैट टोटल वैल्यू है जितने भी आइटम्स तुमने रखे हैं वो मैक्सिमाइज हो जाए. ठीक है, तो तुम्हारा ओवरऑल मोटिव क्या है, दैट यू हैव टू मैक्सिमाइज द वैल्यू ऑफ द आइटम्स विच यू आर पुटिंग इन बैग. ठीक है, एक कंस्ट्रेंट है कि तुम्हारा जो लिमिट है वो कैपिटल W है. फाइन,
तो ये होती है तुम्हारी नैपसैक प्रॉब्लम की जनरल स्टेटमेंट ना देयर। अब ये अगर यू कैन से कि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये इनकम्प्लीट है अभी, ठीक है, देयर कैन बी डिफरेंट केसेस कि तुम वैल्यू को डिवाइड कर सकते हो या फिर एक पूरी की पूरी वैल्यू डालनी है, और वैल्यू कितनी बार अवेलेबल है तुम्हारे पास, ठीक है, लाइक एक आइटम को तुम खाली एक बार डाल सकते हो या फिर डिफरेंट टाइम सेम आइटम को डाल सकते हो, तो ये तुम्हारे क्वेश्चंस अराइज होते होंगे, ठीक है। तो यस, ये सारी कंडीशंस भी नैपसैक प्रॉब्लम में होती हैं, एंड फॉर दिस जो मैंने तुम्हें जनरल स्टेटमेंट नैपसैक प्रॉब्लम की बताई है, ठीक है, इस नैपसैक प्रॉब्लम के भी कुछ टाइप्स हो जाते हैं, ठीक है, एंड डिफरेंट टाइप हैव डिफरेंट कंडीशन, ठीक। तो नाउ लेट्स जस्ट सी व्हाट आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ नैपसैक प्रॉब्लम्स। नैपसैक प्रॉब्लम मेनली स्टेटमेंट क्या होता है, तुम्हारा मेन मोटिव होता है वैल्यू ऑफ आइटम्स, टोटल सम ऑफ वैल्यू ऑफ आइटम्स विच यू आर पुटिंग इन बैग, यू हैव टू मैक्सिमाइज दैट, ठीक है। नाउ टाइप्स ऑफ नैपसैक, सो देर आर थ्री टाइप्स ऑफ नैपसैक। फर्स्ट इज लाइक ग्रीडी नैपसैक यू कैन से, ठीक है, और यू कैन से फ्रैक्शनल नैपसैक। तो फर्स्ट तुम्हारी होती है फ्रैक्शनल नैपसैक, तुम्हें मैंने ये बोल दिया तो तुम्हें समझ में आ गया होगा कि ये ग्रीडी एल्गोरिदम होती है, ठीक है, क्यों होती है, क्या होती है, ये अभी मैं बताऊंगा। सेकेंड टाइप इज 01 नैपसैक, ठीक है, एंड योर थर्ड टाइप इज अनबाउंडेड नैपसैक। तो ये तुम्हारे नैपसैक के टाइप हो गए अनबाउंडेड नैपसैक, ठीक है, और इन सब में कुछ तुम्हारी एक्स्ट्रा कंडीशंस होती हैं। अब एक एक करके देखते हैं हम, ठीक है, फिर इनका सॉल्यूशन लिखेंगे, फिर इनका कोड सब कुछ देखेंगे। तो फर्स्ट थिंग हम देखते हैं, सबसे पहले ग्रीडी नैपसैक। ग्रीडी नैपसैक क्या होती है तुम्हारी, फ्रैक्शनल नैपसैक। तुम्हें नाम से क्या पता पता चल रहा हो, तुम्हारी फर्स्ट इज फ्रैक्शनल नैपसैक। होती क्या है, तुम्हें वही सेम प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, तुम्हें एक बैग गिवन है, ठीक है, बैग का वेट है तुम्हारा W, ठीक, और तुम्हें गिवन क्या है, कुछ आइटम्स, एन आइटम्स यू कैन से, ठीक है, आइटम में तुम्हें W, ईच इंडिविजुअल WI और VI गिवन। अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें अपनी सेम वैल्यू जो भी तुम आइटम्स पुट करोगे मैक्सिमाइज करनी है। बट होगा क्या, सपोज तुम्हारा इतना कंटेनर भर गया, ठीक है, तुम्हारे, मैं यहाँ पे वैल्यूज लिख लेता हूँ कुछ, ये सामान लो 2 kg है तुम्हारे पास और इसकी वैल्यू 10 है, ये 3 kg है इसकी वैल्यू 20 है, और ये 4 kg है इसकी वैल्यू 50 है, ठीक है। तो हुआ क्या, तुमने W-1 कंटेनर भर लिया, लास्ट का 1 kg रह रहा है, ठीक है, ये तुम्हारा खाली रह रहा है, एम्प्टी है, दिस इज एम्प्टी। ना तुम्हें करना क्या है, बचे हुए 1 को भी भरना है, ठीक है, बिकॉज दिस इज फ्रैक्शनल नैपसैक। सो व्हाट यू कैन डू इज यू कैन टेक 1 आइटम फ्रॉम हेयर और 1 kg ऑफ आइटम हेयर फ्रॉम हेयर, ठीक है, तो तुमने इस आइटम का फ्रैक्शनल पार्ट ले लिया, ठीक है, और उसको अपने बैग में डाल दिया, और यहाँ से 1 kg ये भर गया, ठीक है। दैट्स वाई दिस टाइप ऑफ फ्रैक्शनल नैपसैक अप्रोच, और ये यू कैन से कि इस टाइप की नैपसैक जहाँ पे तुम किसी भी आइटम को फ्रैक्शन के फॉर्म में भी ले सकते हो, उसको हम फ्रैक्शनल नैपसैक कहते हैं, बिकॉज वी हैव डिवाइडेड अवर आइटम इन फ्रैक्शंस एंड वी कैन यूज देम इन फ्रैक्शंस, ओके, दैट्स वाई दिस इज फ्रैक्शनल नैपसैक। अब ये तुम्हें सिंपली पता चल रहा होगा कि ये तो मैं ग्रीडी एल्गोरिदम से कर सकता हूँ। मैं क्या करूँगा, सपोज मुझे W यूनिट अलाउड है, W यूनिट इज द लिमिट ऑफ बैग, ओके फाइन, तो मैं क्या करूँगा, मैं ये देख लूँगा कि सपोज दिस इज Item 1, 2 एंड 3, मैं ये देखूँगा कि अगर मान लो सबसे पहले किस आइटम को भरूंगा जिसकी पर यूनिट वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी ऑब्वियसली, ठीक है, एक यूनिट में जिसकी ज़्यादा वैल्यू होगी सबसे पहले मैं वो सारे भर दूंगा, फिर एक यूनिट में जिसकी सेकेंड नंबर में होगी फिर वो भरूंगा, ठीक है। तो ऐसे केस में तुम फ्रैक्शनल नैपसैक में ग्रीडी सॉल्यूशन दे सकते हो। अगर तुम्हें फ्रैक्शनल नैपसैक पढ़ना है कम्प्लीटली तो वो हम किसी और वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है, बिकॉज दिस वीडियो इज अबाउट डायनेमिक प्रोग्रामिंग एंड फ्रैक्शनल नैपसैक इज कम्प्लीटली ग्रीडी एल्गोरिदम। दैट्स वाई स्टिल मैंने एक आइडिया दे दिया। सेकेंड टाइप की तुम्हारी नैपसैक प्रॉब्लम क्या होती है, 01 नैपसैक। सेकेंड प्रॉब्लम इज 01 नैपसैक, ठीक है, ये क्या होती है, इसकी कंडीशन बताता हूँ। सपोज अगेन तुम्हारी मेन प्रॉब्लम स्टेटमेंट, इसकी लिमिट तुम्हारी W को मैं लिमिट लिख लेता हूँ, ठीक है,
लिमिट तुम्हारी जितनी तुम मैक्सिमम फिल कर सकते हो वेट, वो तुम्हारी लिमिट है, ठीक है, लिमिट डब्ल्यू है। अगेन तुम्हारे पास कुछ आइटम्स हैं, यहाँ पे इंडिविजुअल डब्ल्यू आई और यहाँ पे वी आई, ठीक है, ये वन ये टू ये थ्री आइटम। अब इसकी कंडीशन क्या होता है कि तुम इसमें आइटम्स को फ्रैक्शन में नहीं कर सकते, ठीक है, फ्रैक्शन में एलिमेंट्स को नहीं बांट सकते। इधर यू हैव टू पुट योर आइटम वन इन द नैपसैक और नॉट, ठीक है। तो यू कैन से कि तुम्हें करंट आइटम आई के लिए, करंट आइटम आई है अगर मेरा, तो उसके लिए तुम्हें डिसाइड करना है कि तुम्हें अगर उसमें नहीं डालना है तुम्हारे नैपसैक में या डालना है, ठीक है। दैट्स वाई दिस टाइप ऑफ अप्रोच और दिस टाइप ऑफ मॉडिफिकेशन ऑफ नैपसैक इज नोन एज जीरो इन नैपसैक, ठीक है, कि जीरो का मतलब नहीं डालना है, वन का मतलब डालना है, ठीक है। तो दैट्स वाई जीरो वन नैपसैक। अब मैं बोलूँ कि इसकी अप्रोच कैसे पता चलेगी कि डीपी है, तो मैंने तुम्हें प्रीवियस वीडियो में बताया था कि हमारे पास हर करंट आइटम के लिए चॉइस है, ठीक है, कि हम डाल भी सकते हैं नहीं भी डाल सकते, ठीक है, दो चॉइसेस है। और मेन मोटिव हमारा क्या है, टू मैक्सिमाइज अवर वैल्यू, दैट इज टोटल सम वैल्यू। तो दैट्स वाई किसी भी चीज में चॉइस है और हमें किसी भी चीज को मैक्सिमाइज और मिनिमाइज करना है, दैट्स वाई ये अप्रोच जो है ये डीपी का क्वेश्चन है, ठीक है। और कैसे इसको अप्रोच करेंगे ये अभी हम देखेंगे, बट फर्स्ट लेट जस्ट सी अपनी थर्ड नैपसैक मॉडिफिकेशन, दैट इज अनबाउंडेड नैपसैक। ठीक है, ये क्या होती है अब ये देखना है हमें। तो सेम मेन प्रॉब्लम हमारी सेम रहेगी नैपसैक की, ठीक है, इसकी लिमिट है, लिमिट हमारी कितनी है डब्लू, देन अगेन हमारे पास एन आइटम्स हैं, ईच इंडिविजुअल वेट और ईच इंडिविजुअल वैल्यू, ठीक है। अब यहां पे क्या है तुम्हारी मेन कंडीशन कि तुम्हारे पास सप्लाई ऑफ आइटम्स, सपोज यू हैव आयथ आइटम, ठीक है, आयथ आइटम, और तुमने बोला कि ये आइटम को मेरा नैपसैक में डालने का बहुत ज़्यादा वैल्यू है, इस आइटम की जो वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है, कंपेयर टू अदर आइटम्स। तो मैं क्या बोलूँ कि मैं इस आइटम को, अगर मैं अनबाउंडेड नैपसैक की बात नहीं कर रहा होता तो मैं बोलता कि मैंने इस को एक बार अपनी नैपसैक में डाल लिया और मैं दोबारा इसको यूज़ नहीं कर सकता, ऑब्वियस सी चीज़ है, ठीक है। बट अनबाउंडेड नैपसैक क्या होती है तुम्हारी, सिंपली किसी भी आइटम की सप्लाई जो है वो अनबाउंडेड है, अनबाउंडेड मीन्स इन्फिनिटी है, ठीक है। तो तुम किसी भी आइटम को कितनी भी टाइम्स अपनी नैपसैक में डाल सकते हो, कोई तुम्हारे ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं है, ठीक है। दैट्स वाई दिस टाइप ऑफ नैपसैक मॉडिफिकेशन इज नोन एज अनबाउंडेड नैपसैक, ठीक है, फाइन। अब इसकी अप्रोच तुम्हें कैसे पता चले कि ये डीपी की प्रॉब्लम है, तो सेम चॉइस है हमारे पास, और दूसरी चीज क्या है, हमें वैल्यू को मैक्सिमाइज करना है, ठीक है, फाइन। तो ये हमारे हो गए टाइप्स ऑफ नैपसैक्स, ठीक है। अब ऑब्वियसली हम डीपी के सॉल्यूशन देखेंगे, तो हमें डीपी में दो चीजें देखनी है, दैट इज जीरो वन नैपसैक एंड सेकेंड इज अनबाउंडेड नैपसैक, ठीक है। तो इस वीडियो में हम अनबाउंडेड नैपसैक देखते हैं, ठीक है, सेकेंड वीडियो में हम पार्ट टू में हम इस वीडियो में हम जीरो वन नैपसैक देखते हैं, पार्ट टू में हम अनबाउंडेड नैपसैक देखते, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले क्या लिख रहे हैं, रिकर्सिव सॉल्यूशन ऑफ नैपसैक प्रॉब्लम। तो मैंने डीपी के किसी भी क्वेश्चंस को अप्रोच करने की क्या वो बताई थी स्टेप्स, सबसे पहले हमें क्या लिखना है, रिकर्सिव सॉल्यूशन, ठीक है, फर्स्ट स्टेप। सेकंड स्टेप, जब इसको रिकर्सिव सॉल्यूशन को डीपी के कोड में कन्वर्ट करोगे तो तुम्हें क्या चाहिए, वेरिएबल स्टेट्स जिसमें तुम्हारा आंसर डिपेंड कर सकता है, ठीक है, वेरिएबल स्टेट्स और पैरामीटर्स, ठीक है। थर्ड थिंग कैन बी जो तुम्हारी मिनिमम नंबर ऑफ स्टेट्स को मिनिमाइज करो और फिर मेमोइजेशन करो, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप क्या है हमारा, रिकर्सिव, ठीक है, रिकर्जन सॉल्यूशन लिखना। तो हम सबसे पहले वो देखते हैं और उसके बाद डीपी में कन्वर्ट करना है, इज वेरी इजी, ठीक है। तो हम कौन सा रिकर्सिव सॉल्यूशन देख रहे हैं, जीरो वन, ठीक, फाइन। जीरो वन नैपसैक का रिकर्सिव सॉल्यूशन अब क्या होगा, सपोज आई हैव, सबसे पहले मैं इनपुट देख लेता हूँ कि मुझे, मैं यहाँ पे सपोज क्या कर रहा हूँ, जीरो वन नैपसैक का रिकर्सिव फंक्शन लिख रहा हूँ, ठीक है,
जीरो वन नैपसैक का रिकर्सिव फंक्शन लिख रहा हूँ, ठीक है, और ये मेरा क्या रिटर्न करेगा मुझे, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ वेट, ठीक, फाइन। इनपुट में मेरे पास क्या क्या रहेगा, इनपुट और यू कैन से पैरामीटर्स में क्या क्या रहेगा, लिमिट, सबसे पहली चीज़ तो लिमिट रहेगी, दैट विल बी डब्लू, ठीक है। सेकेंड चीज़ मेरे पास क्या रहेगी, सिंपल सी एक एरे, वेट की एरे, ठीक है, एरे, फाइन। थर्ड चीज़ मेरे पास क्या रहेगी, वैल्यू की एरे, ठीक है, और फोर्थ चीज़ क्या रहेगी, नंबर ऑफ आइटम्स, टोटल नंबर ऑफ आइटम्स मेरे पास कितने सारे प्रेजेंट है, और यू कैन से टोटल नंबर ऑफ चॉइसेस इन आइटम्स, ठीक है। तो ये चार मेरे यू कैन से आर पैरामीटर्स, ठीक है, तो मैं इनको यहाँ पे लिख देता हूँ, अगर कैपिटल डब्ल्यू विल बी फॉर लिमिट, ठीक है, डब्ल्यू आई कैन बी फॉर इंडिविजुअल वेट एरे, इंडिविजुअल वेट एरे, ठीक है, वी कैन बी फॉर वैल्यू एंड साइज विल बी फॉर साइज, ठीक है, फाइन। सबसे पहली चीज रिकर्जन में हम क्या लिखते हैं, बेस केस, और बेस केस मैंने आपको रिकर्जन में पढ़ाया है, रिकर्जन के वीडियो में हम कैसे डिसाइड करते हैं, बेस केस विल बी ऑलवेज फॉर, सपोज तुम कोई भी आंसर निकाल रहे हो, वो अभी तुम बिगर वैल्यू के लिए निकाल रहे हो, दैट इज फॉर एन, टोटल नंबर ऑफ आइटम्स कितने एन, ठीक है, तो तुम इसको सब पार्ट्स में डिवाइड करोगे, सब प्रॉब्लम्स में, ठीक है, बिगर प्रॉब्लम को, रिकर्जन में क्या करते हो, सब प्रॉब्लम को सब प्रॉब्लम में डिवाइड करते हो बिगर प्रॉब्लम को, ठीक है, तो तुम्हें बेस केस कैसे मिलता है, दैट इज बी सी, यू विल गेट इट बाय स्मॉलेस्ट सब प्रॉब्लम इनपुट, स्मॉलेस्ट सब प्रॉब्लम इनपुट, स्मॉलेस्ट सब प्रॉब्लम क्या हो जाएगी एन के लिए, जब एन तुम्हारा मान लो सबसे छोटा, सबसे छोटा एन क्या हो सकता है, जीरो, ठीक है, तो बेस केस एक एन इज इक्वल्स टू जीरो मिल गया है, स्मॉलेस्ट सब प्रॉब्लम, एन इज इक्वल्स टू जीरो के लिए मेरा आंसर क्या हो जाएगा, जब नंबर ऑफ आइटम्स ही जीरो है, कोई चॉइस ही नहीं है, तो आंसर विल बी ऑब्वियसली जीरो, ठीक है। सेकेंड बेस केस क्या हो सकता है कि डब्लू लिमिट पे, ठीक है, तो लिमिट जब कैपिटल डब्लू ही मेरा लिमिट ही जीरो हो जाएगी, बैग में मैं कुछ डाल नहीं सकता, तो आंसर क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है, तो बेस केस हमें मिल गए, और वो हैं क्या हमारे, मैं यहाँ पे लिख दूंगा क्या कि n इज इक्वल्स टू जीरो, और अगर साइज इज इक्वल्स टू जीरो है, या फिर w इज इक्वल्स टू जीरो, दैट इज लिमिट, तो मुझे सिंपली आंसर क्या देना है, जीरो, ठीक है, रिटर्न जीरो। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, अपने मेन रिकर्सिव फंक्शंस लिखना है, तो रिकर्सिव फंक्शंस के लिए मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, कंडीशन लिख लेता हूँ कि क्या क्या मेरी कंडीशन है, ठीक है, कंडीशन है या क्या क्या चॉइस है मेरी, ऑब्वियसली अगर मेरे पास चॉइस है, जब भी मैं यहाँ पे रिकर्जन का फंक्शन लिखने आया हूँ, है ना, रिकर्जन से जब भी मैं डीपी का सॉल्यूशन लगा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ चॉइसेस, ठीक, चॉइस, सपोज मैं करंट स्टेट, करंट आइटम आईथ एलिमेंट की बात कर रहा हूँ, ठीक है, आईथ एलिमेंट को मेरे पास दो चॉइसेस रहेंगी, इंक्लूड आईथ एलिमेंट या फिर एक्सक्लूड आईथ एलिमेंट, ये रहेगा मेरे पास दो चॉइसेस, फाइन, इंक्लूड और एक्सक्लूड। अब अगर मैं किसी एलिमेंट को इंक्लूड और एक्सक्लूड कब कर सकता हूँ, इसकी कुछ कंडीशन भी होगी, एक्सक्लूड या फिर इंक्लूड से शुरू करते हैं, इंक्लूड कब कर सकता हूँ, करंट एलिमेंट आई है, अगर मुझे इसको अपनी नैपसैक में भरना है, ठीक है, बैग में, तो एक ही कंडीशन है मेरी कि जो करंट एलिमेंट आई है डब्ल्यू आई, उसका जो वेट है शुड बी लेस देन और इक्वल्स टू लिमिट, दैट इज कैपिटल डब्ल्यू आई, कैपिटल डब्ल्यू, ठीक है, अगर मेरा जो करंट एलिमेंट का वेट है वो मेरे बैग में जितना भी अवेलेबल वेट है, अवेलेबल वेट ऑब्वियसली होगा ये, ठीक है, तो वो आइटम को मैं हमेशा अपनी नैपसैक में डाल सकता हूँ, एंड दैट इज ट्रू, ठीक है, तो इंक्लूड की कंडीशन मैंने ये दे दी, एक्सक्लूड की कंडीशन अंडरस्टूड है कि अगर मेरा करंट एलिमेंट का वेट जो है वो अवेलेबल वेट डब्ल्यू ए से ज़्यादा है, अवेलेबल वेट, तो मैं उस एलिमेंट को नैपसैक में डाल ही नहीं सकता, ओके, तो यहाँ पे आई कैन से आई हैव टू कंडीशंस, पहली कंडीशन क्या है मेरी, करंट एलिमेंट के लिए लिख रहा हूँ मैं, ठीक है, इफ डब्ल्यू ऑफ आई इज ग्रेटर देन लिमिट, दैट इज डब्ल्यू, तो मुझे सिंपली क्या रिटर्न करना है, फंक्शन, फंक्शन रिटर्न करूँगा मैं, ठीक है, रिकर्सिव फंक्शन में फंक्शन ही रिटर्न करते हैं, ऑब्वियस सी चीज़ है, कैपिटल W, क्योंकि ऑब्वियसली मैंने करंट एलिमेंट को इंक्लूड नहीं किया है, एक्सक्लूड किया है, ठीक है, एक्सक्लूड करने में मेरी लिमिट सेम रहेगी, ठीक है,
एरे भी सेम रहेगी, वैल्यू ऑफ एरे भी सेम रहेगी, बट साइज मेरा क्या हो जाएगा, एक कम हो जाएगा। क्यों? ये चीज अंडरस्टूड है कि मैंने करंट एलिमेंट को एक्सक्लूड कर दिया। अब मुझे कितना साइज चेक करना है, खाली साइज -1, जितना भी पहले साइज था उसका -1। ठीक है, एल्स की कंडीशन और देखनी है मुझे, दैट इज कब मैं एलिमेंट को इंक्लूड कर सकता हूं। तो मैं यहां पे लिख दूं, अगर डब्ल्यू इज लेस, सॉरी डब्ल्यू इज ग्रेटर देन और इक्वल्स टू तुम्हारा डब्ल्यू ऑफ आई, इस केस में तुम एलिमेंट को इंक्लूड कर सकते हो। ठीक है, तो क्या लिखेंगे यहां पे, ये चीज देखते हैं। अब मुझे पता है कि मैं किसी एलिमेंट को इंक्लूड कर सकता हूं। ठीक है, करंट आईथ एलिमेंट जो है मेरा, मैं उसको इंक्लूड कर सकता हूं। ठीक, बट इंक्लूड करना मेरा मोटिव नहीं था, माई मोटिव वॉज टू मैक्सिमाइज माई वैल्यू, सम वैल्यू। ओके, तो अब इंक्लूड कर सकता हूं तो देख लिया, लेकिन करूंगा कि नहीं ये किस पे डिपेंड करेगा, मेरी वैल्यू पे, मैक्सिमाइज हो रही है या नहीं। ठीक है, तो अगेन चॉइस है, तो मैं दोनों ऑप्शन को कंसीडर करूंगा। दोनों ऑप्शन कंसीडर करने के बाद पहला ऑप्शन बनेगा कि इंक्लूड हम रियली में कर रहे हैं, ठीक है, या फिर नहीं कर रहे। ठीक है, दो चॉइसेस, और ऑब्वियसली दोनों का मुझे क्या लेना पड़ेगा, मैक्सिमम। वाई? क्योंकि मैं दोनों चॉइसेस को कंसीडर करूंगा, और जो भी मुझे मैक्सिमम वैल्यू दोगी मैं ऑब्वियसली वही कंसीडर करूंगा फाइनल रिजल्ट। ठीक है, तो इस केस में मुझे दो चॉइसेस लिखनी है, तो मैं यहां पे ऑलरेडी लिख लेता हूं कि रिटर्न मैक्स ऑफ। ठीक है, दो चॉइसेस लिखनी है। पहली चॉइस है कर रहे हैं हम, करंट एलिमेंट को फाइनल कर लिया मैंने कि मुझे इंक्लूड करना ही करना है, तो मैं क्या लिखूंगा, 01, करंट एलिमेंट को इंक्लूड किया मैंने तो वैल्यू क्या हो जाएगी, डब्ल्यू माइनस डब्ल्यू आई, लिमिट इंक्रीज डिक्रीज हो जाएगी क्योंकि मैंने करंट एलिमेंट को इंक्लूड कर लिया फाइनली। ये सेम रहेगा, ये भी सेम रहेगा, साइज अगेन -1 हो जाएगा। ठीक है, प्लस में क्या आ जाएगा, मैंने करंट एलिमेंट को इंक्लूड किया तो मेरा आंसर इंक्रीज किससे होगा, पी ऑफ आई से। ठीक है, फाइन। अब सेकेंड चीज कि मैं करंट एलिमेंट को मैंने इंक्लूड कर सकता था लेकिन मैंने किया नहीं, तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, 01। ठीक है, मेरी लिमिट डिक्रीज होगी नहीं क्योंकि मैंने इंक्लूड नहीं किया, ये भी सेम रहेगा, ये भी सेम रहेगा, बस साइज मेरा 1 से डिक्रीज हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैंने करंट एलिमेंट के लिए डिसीजन ले लिया ऑलरेडी। ठीक है, सो दिस इज माई रिकर्जन सॉल्यूशन फॉर 01 नैपसैक। ठीक है, अगर तुम्हें इसमें भी कोई भी डाउट है, यू कैन जस्ट आस्क मी इन कमेंट सेक्शन, आई विल एक्सप्लेन यू अगेन इन ब्रीफ। ठीक है, मैंने रिकर्जन सॉल्यूशन लिख लिया, इन नेक्स्ट वीडियो वी विल सी कोड फॉर दिस। ओके, कोड इसका और अगेन अनबाउंडेड नैपसैक का रिकर्सिव सॉल्यूशन। ठीक है, थोड़ा सा चेंजेस, ज़्यादा चेंजेस नहीं है, एंड टू गो टू मोर नेक्स्ट वीडियो यू हैव टू सब्सक्राइब दिस यूट्यूब चैनल, दैट इज कोड किचन न्यूटन स्कूल। ठीक है, और पार्ट टू का वेट करो, एंड अगेन इफ यू हैवेंट विजिटेड न्यूटन स्कूल .co.in, जस्ट गो एंड चेक देयर पे आफ्टर प्लेसमेंट प्रोग्राम, लॉन्च पैड इनिशिएटिव एंड ऑनलाइन एमएस डिग्री प्रोग्राम। फॉर दिस ऑनलाइन एमएस डिग्री प्रोग्राम यू कैन जस्ट गो टू द लिंक इन डिस्क्रिप्शन, दैट इज bit.ly/hitesh15। थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग।